कमाल कमाल सुपर डुपर किस्म का जो है मैच हुआ और कमाल मैच के अंदर इंडिया ने इंडिया ने न्यूजीलैंड को शिकस्त दे दी क्या एक्सेप्शनल बैटिंग परफॉर्मेंस देखी हमने भारत की जानव से आज दांत खट्टे कर दिए न्यूजीलैंड के अ वर्ल्ड कप और इज दिस इंडिया धोबी पटका लगा रहा है न्यूजीलैंड को और ऐसा नजर आ रहा है कि इंडिया इसमें जीत जाएगा पाकिस्तान में खुशी का एक ही लवा है जो जो एंजॉय करते हैं जब विराट कोहली खेल रहा होता है हाँ। देखें हार्ड वर्क <laughs> जो है ना वो आपको पे ऑफ जरूर करता है yes. इस लड़के ने ना बहुत ज्यादा इसने अपने किया है अपने खाने पीने पर अपनी पर्सनल जिंदगी के ऊपर और अल्लाह देता है फिर जब आप मेहनत करते हो तो अल्लाह आपको देता है इंडिया वो टीम नहीं है उनकी आंखों में जो जीत की लगन है जो जज्बा है जो जोश है और जिस तरह से वो इस वर्ल्ड कप को दुनिया से छीनना चाहते हैं इससे है, इंडिया की टीम को रोका नहीं जा सकता और वसीम अक्रम ने बिल्कुल दुरुस्त कहा था कि अगर आप इंडियन टीम को स्टॉप करना चाहते हैं तो उसके लिए बेहतरीन तरीका यह है कि अपना टीवी बंद कर दीजिए टूटने के साथ साथ

इसको कहते हैं फास्ट हाँ। सर सब जो रोहित शर्मा, शर्मा इसको आप बोलते पहले शुरू में आउट फिर आए, फिर आउट किया फिर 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 पार्टनरशिप लगी आया सर आप ये लेट्स टॉक अबाउट द खतरनाक है लेकिन जो ही बॉल उसका हिट करता है वो बड़ा तेजी से पैडों पे लगता है बड़ा तेजी के साथ स्लिप में कैरी थ्रू करता है दूसरा उसका सीन पे बॉल पड़ता है, और ये ये सम, बहुत ये बहुत सारे लोग समझ नहीं पा रहे जब वो सीन पे बॉल फेंकता है उसका बॉल लग के एक्सी एक्स्ट्रा यार्ड तेज होता है आप देख लें उसका प्लम देख लें कहा पुराना बॉल लगा ठग पेडों पर पे, पतंज ने आज का इंडिया और न्यूजीलैंड का मैच देखा होगा जहां इंडिया के बैटिंग होने के बाद सभी कह रहे थे कि ये वन साइडेड मुकाबला हो सकता है क्योंकि इंडिया ने बहुत ही बड़ा टारगेट बना लिया है न्यूजीलैंड को चेस करने के लिए लेकिन दोस्तों न्यूजीलैंड के बैट्समैन ने बहुत ही अच्छी पारी खेली और न्यूजीलैंड के डरिन मिचेल ने अपनी सेंचुरी भी पूरी की और न्यूजीलैंड को स्टेबिलिटी भी प्रदान किया लेकिन दोस्तों मोहम्मद शमी ने बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की और उन्होंने आवश्यकता होने पर विकेट्स भी दिलाए और और हमारे इंडियन बॉलर्स ने आखिरी दम तक न्यूजीलैंड से लड़ा और ये जीत हासिल की है दोस्तों ये भारत के लिए एक बहुत बड़ी जीत है क्योंकि आपको याद होगा दो का, का वर्ल्ड कप जब भारत ने न्यूजीलैंड से सेमीफाइनल हार गया था और उस टाइम भी भारत वर्ल्ड कप में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा था और टेबल टॉप भी था लेकिन भारत का ये जीत अब भारत को पहुंचा देगा फाइनल में और अब भारत अपने फाइनलिस्ट का इंतजार करेगा अहमदाबाद में तो चलिए दोस्तों इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रियक्शन थ्री ओवर नाइनटीन और टुडे से yeah. yeah. दो तीन चार ठीक है बट सेवन इज बिग स्पेशल चीज जो है की लेफ्ट को राउंड दिकेट आते हैं तो आंखें बंद करके आप समझे जाने वाली है yeah, so

और विद इन दस स्टम्स खत्म होता है उसका बॉल बॉल ये बड़ी चीज़ है उनकी आप नहीं, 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 आप नहीं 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 नहीं, नहीं, नहीं। मैं मैं बस वो कह रहा था चार बेंड भी उनकी के ऊपर यू नो इट कितना एक्यूरेट था एंड विकेट्स लिए बिल्कुल मैंने उनके मारते हुए कोई तीसरा आई थिंक एक्चुअली लुकिंग फॉर विकेट्स एक्चुअली लुकिंग फॉर विकेट्स और कोशिश करता रहता है बचने की कोशिश नहीं करता है. तो आई थिंक कॉम्बिनेशन ऑफ बहुत सारी चीजें अच्छा करता है बचता नहीं है ऑनेस्ट फास्ट बॉलर है और ट्रू पैट्रियोटिक है और जेनली हिंदुस्तान के लिए वो करना चाहता है जीतना चाहता है नहीं। अच्छे नहीं। बंदे के साथ एंड में यार अच्छा ही होता है और मैं ये समझता हूँ शामी बहुत अच्छा बंदा था और बहुत अच्छा फास्ट बॉलर था अब अंजाम अच्छा होना चाहिए था उसका यह अंजाम आप देख रहे हैं उसका क्या खूबसूरत अंजाम हो रहा है और क्या उसको इज्जत मिल रही है इंडिया में और पूरी दुनिया में तो क्या उसकी परफॉर्मेंसेज है Century century राट कोहली से तेज सेंचुरी बनाते हैं और वो भी एक सेंचुरी बना देते हैं मतलब सेंचुरी की भरमार हो रही है एक वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में मुझे तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं रिकॉर्ड इस बात का भी बना लेंगे और बहुत सारे रिकॉर्ड टूटे और और बहुत सारे रिकॉर्ड बने क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है वो तो बात करेंगे मगर तो रिकॉर्ड टूटने के साथ साथ पाकिस्तान में भी बहुत कुछ हो रहा है रिकॉर्ड्स टूट रहे हैं या दिल टूट रहे हैं या पोस्ट टूट रही हैं या कुर्सी टूट रही है क्या हो रहा है उस सारी चीजों के हवाले से बात करेंगे मैं मेरे साथ मौजूद उमर बशीर और हमारे साथ मौजूद है, तो है वक्त कम है हमारे हमारा पूरा पैनल जोर का जुड़ जो की फैमिली हमारे साथ मौजूद है।, है लाला शाहिद मुशीबाई आप सबको खुश आहदेद खुशी बस आपको देख लिए सबको सारे आज पूरी हो फैमिली तो खुशी खुशी अच्छी अच्छा। बात है खुश रहना चाहिए ये भी एक अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है ये भी एक अच्छी बात है मगर यस इस वक्त इंडिया के फ्री 363 रंस हैं दो विकेटों के नुकसान पे एंड इट इज द 48 ओवर दैट इज गोइंग ऑन और रंस पे रंस रंस पे रंस लाला सबसे पहले विराट कोहली 50 ओडीआई हंड्रेड सचिन तेंदुलकर सामने बैठे थे जिनका रिकॉर्ड तोड़ा एंड ही इज टोटली अनस्टॉपेबल ग्रेट अचीवमेंट जी oh. अभी मेरे ख्याल में काफी क्रिकेट बाकी भी है उसकी yeah. और 50 कर चुका है सेंचुरिया okay. बहुत बड़ी बात है मैं तो सचिन की बहुत ज्यादा लग रही थी कि तोड़ेगा कौन yes. लेकिन एक बहुत एक ही बहुत ही फिट लड़का तोड़ सकता था सेंचुरी शौक के बाद भी उसने रनिंग बिटवीन द विकेट उसकी okay. रही है कहीं नहीं नजर आया कि बैठा हो सांस लेने के लिए दोबारा फ्रेश होने के लिए लेकिन आई थिंक ये बड़ा परफेक्ट एथलीट है और डिजर्व करता है ऐसे नहीं बन जाती है रिकॉर्ड डिजर्व करता है

देखें हार्ड वर्क जो है ना वो आपको पे ऑफ जरूर करता है yes. इस लड़के ने ना बहुत ज्यादा इसने अपने सेक्रीफाइस किया है अपने खाने पीने पे अपनी पर्सनल जिंदगी के ऊपर और अल्लाह देता है फिर जब आप मेहनत करते हो तो अल्लाह आपको देता है और सबसे बड़ी बात ये है जैसे हम सारे बात करते हैं कि सचिन तेंदुलकर बैठा हो जिसका रिकॉर्ड तोड़ने जा रहा है और उसके सामने बैठ के रिकॉर्ड तोड़ रहा है और ये बड़े ओकेजन का बड़े प्लेयर ही ऐसे कर सकते हैं एंड एंड आई थिंक हैट्स ऑफ टू हिम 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 यू यू नो नो लाइक लाइक ग्रेट ग्रेट अचीवमेंट फॉर फॉर वी आर वेरी हैप्पी कई दफा एज ए क्रिकेटर एज एज ए स्पोर्ट्स मैन यू एंजॉय जब कोई बंदा ऐसी अचीवमेंट करता है एज एपनर तो, तो यूसुफ भाई अगर आपकी टीम को मुखालिफ खेल रहे हैं तो जाहिर है फिर आपका दिल अपनी टीम की तरफ होता है लेकिन इस अचीवमेंट पर पूरा आप सचिन वहाँ पर है पूरा बॉलीवुड वहाँ पर है दुनिया के स्पोर्ट्स पर्सन जो बड़े हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं बिग अचिप इससे बड़ी अचीवमेंट क्या हो सकती है उसके लिए और जो जिस तरह उसने क्रिकेट खेली है थ्रू आउट दस कैरियर जबरदस्त क्रिकेट खेली है मैच विनिंग इनिंग्स बहुत ज्यादा है इसकी वनडे क्रिकेट में और आ, सचिन तेंदुलकर जैसे उसने रिकॉर्ड तोड़ा है इनिंग्स बहुत कम है फिफ्टी एट पॉइंट एट एट की एवरेज है टू नाइनटी वन गेम्स हैं तेरह हजार के करीब रन हो गए हैं wow. और इतना कुछ उसने कर दिया है और मेरा ख्याल है कि अभी भी वो इतना फिट है इतना फोकस है कि अभी वो और करेगा जिस तरह की वो क्रिकेट खेल रहा है, जितना वो फिट है। तो मेरा ही अच्छा इंसान भी है और फाइनल के बहुत करीब पहुंच चुका है हरभजन सिंह का कहना है कि इंजमाम हक कौन सा नशा करते हैं आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स मैं हूं आपकी होस्ट आलिया आलिया ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको इस वक्त लाइव आपके सामने हूँ आप सबको वेलकम करती हूँ ये लाइव करने की वजह यह है कि इस वक्त ढांसो किसम का मैच चल रहा है और इंडिया थोबी पटका लगा रहा है न्यूजीलैंड को और ऐसा नजर आ रहा है कि इंडिया इसमें जीत जाएगा देखिए 397 फॉर फोर अभी तक जो मेरे सामने इस वक्त सिचुएशन है और उसमें रोहित शर्मा जो है उन्होंने तो कमाल के इनिंग्स के लिए भाई क्या जबरदस्त खेला है और सेंचुरी से ऊपर वो पहुंचे हैं और इसी के साथ और भी चंद जो खिलाड़ी उन्होंने बहुत अच्छा खेल खेला तो 400 से तो अब ये चला गया अब इसको न्यूजीलैंड पूरा कर पाएगा नहीं कर पाएगा मुझे ऐसा नहीं लगता कि न्यूजीलैंड इसको फॉलो कर पाएगा इसको चेस कर पाएगा आ, लेकिन क्या होता है हम देखते हैं मैं आपको ये बता रही हूं कि इंडिया जीतने के बहुत करीब है सेमीफाइनल इंडिया न्यूजीलैंड से जीतने जा रहा है और फाइनल की तरफ बढ़ रहा है और फाइनल लगता है कि इंडिया ही खेलेगा फाइनल में एक टीम इंडिया की होगी और दूसरी टीम हम देखेंगे कि कौन सी होगी जब वो उनके मैचेस होंगे उसमें जो जीतेगा तो अगर इंडिया जीतता है और फाइनल खेलता है हम उनको इन एडवांस मुबारकबाद पेश करते हैं इंडिया को मुबारक हो आपने बहुत कमाल का खेला है आज बहुत जबरदस्त जो है वो बैटिंग जारी है धुआंधार बैटिंग जिसे कहते हैं आ, वो इंडियन बैट्समैन ने की है भारतीय ओपनर कप्तान रोहित शर्मा टीम को जा जारिहाना आगाज फ्राहम करके 29 बॉल्स पर 47 सेवन रन बनाकर जो है वो पवेलियन लौटे